हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सिपजर रेस्पी क्योर सिरप के बारे में, जो कि बदलते हुए मौसम के दौरान जो खांसी होती है, सर्दी, गले में खराश तथा कोई भी एलर्जी कंडीशन के जो लक्षण मिलते हैं उसको ख़त्म करने में ये एक नंबर वन काम करता है। इसके और भी काफ़ी ज़्यादा यूज है, तो अब हम ये जानेंगे। तो सिपजर रेस्पी क्योर सिरप खांसी की आवृत्ति को कम करने और आपको बेहतर महसूस करवाता है। यह लंग्स इन्फेक्शन और निमोनिया के लिए बहुत ही बेहतर दवाई है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप निमोनिया से लड़ने और लंग्स को मजबूत बनाने में बहुत ही उपयोगी है। जब आप इसे लेते हैं तो ये आपके इम्यून सिस्टम को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देता है और आपको एलर्जी कंडीशन से बचाता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप आपके गले को आराम पहुंचाता है और जलन से राहत देता है। साथ ही साथ जब आप इसे डेली बेसिस पे यूज़ करते हैं तो आपको होने वाले खांसी तथा गले में खराश को ये ख़त्म करता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप अस्थमा को ठीक करता है और गाढ़े बलगम को ढीला करके खांसी से राहत देता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप वायुमार्ग यानी ट्रैकिया से हवा को अंदर बाहर करने में बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, यानी आसान कर देता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन से लड़ने में काफ़ी हेल्पफुल है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप कफ को आसानी से बाहर निकालता है और गले को साफ कर देता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप के लेने से गले की जलन से राहत मिलती है और गले को ठंडक पहुंचाता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, खराश, नाक बंद जैसे एलर्जी में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप लंग्स को डिटॉक्सिफाई करता है और बलगम निकालकर फेफड़ों को साफ करता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप सर्दी, खांसी, गले की खराश जैसे लक्षणों को दूर करता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप में कई तरह के एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो कि गले में हुई सूजन को ये ख़त्म करता है। सिपजर रेस्पिक्योर सिरप गले में जमाव को ठीक करता है और निमोनिया को ये जड़ से ख़त्म करता है। साथ ही साथ जब आप इसे डेली लेते हैं, रेगुलर यूज़ करते हैं, तो आपके इम्यून सिस्टम को बहुत ही ज़्यादा बूस्ट कर देता है, जिस चलते आपको कोई भी एलर्जी कंडीशन नहीं होता है, यानी आप उस चीज़ से छुटकारा पा लेते हैं। प्रोडक्ट में कई तरह के जड़ी बूटियाँ मिलाई गई हैं, जैसे कि मकोह सब्ज, गुले नीलोफर, बरजे कासनी, गिलोय सब्ज और जायफल जैसे कई तरह के और जड़ी बूटियाँ भी मिलाई गई हैं, जो कि खांसी से राहत देता है। और बाकी जो इसका डोज है वो 2 से 3 चम्मच गर्म पानी से आपको सुबह शाम लेना है। बाकी आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से इसके बारे में परामर्श भी ले सकते हैं। बाकी आप इसके बारे में अधिक जानकारी जानना चाहते हैं, अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके इस प्रोडक्ट के बारे में अधिक जान सकते हैं। और इस प्रोडक्ट को अगर आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए साइट्स पे जाके, प्लेटफॉर्म पे जाके आप इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं और घर बैठे आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। थैंक यू।